देखो आज के समय में ऐसी कोई भी बाइक और गाड़ी नहीं है जो मेरे पास नहीं है, और इसी का घमंड लेकर मैं जा ही रहा था तो क्या देखता हूँ भाई मेरे पड़ोसी ने एक हेलीकॉप्टर ले लिया है, जिसके बाद ये मेरे से देखा नहीं गया और मैंने भी ऑनलाइन एक हेलीकॉप्टर ऑर्डर कर दिया। और भाई कमाल की बात ये है कि आज ही उसकी डिलीवरी आ गई तो मेरे को जाना पड़ेगा एयरपोर्ट। बाकी तुम लोग क्या टुकुर देख रहे हो, अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई, क्योंकि बिना बोले तुम लोग करने वाले हो नहीं। और थोड़ी देर में मैं एयरपोर्ट पहुंच जाता हूँ और हेलीकॉप्टर पार्किंग के ऊपर वाले एरिया में है तो वहाँ चलना पड़ेगा। और ये लो भाई पहुंच गया, और यहाँ पर तो देखो भाई तीन हेलीकॉप्टर है, शायद मेरे साथ किसी ने और भी ऑर्डर किया होगा, तो चलो मैं अपना लेकर चलता हूँ। और लो हमारा हेलीकॉप्टर बढ़िया हवा की ऊंचाइयों में आ चुका है और कितनी अच्छी तरीके से उड़ रहा है यार, और हमारा घर देखो सामने दिख रहा है। और मैं अपने टाइम से अपने घर पे पहुंच जाता हूँ और स्विमिंग पूल पे लैंड कर देता हूँ। बाकी आज के लिए इतना ही।